Hello students, today we are going to read and explain the poem The Lake Isle of Innisfree. This poem is written by William Butler Yeats. This well-known poem explores the poet's longing for the peace and tranquility of Innisfree, a place where he spent a lot of time as a boy. कवि जिसने बचपन में अपना बहुत सारा समय इनिफ्री नाम की एक आइलैंड पे बिताया था और एक बार फिर से इनिफ्री की चाहत उसके दिल में है और एक बार फिर से वह इनिफ्री जाना चाहता है। ट्रैंक्विलिटी का मतलब होता है सॉलिट्यूड या एकांतवास। तो इनिफ्री एक ऐसा आइलैंड है जहाँ पर नेचर प्रकृति की गोद में वह एकांतवास में समय व्यतीत करना चाहता है, जहाँ पर उसने अपना बचपन के कई दिन बिताए थे। दिस पोएम इज ए लिरिक। यह कविता एक संगीतमय कविता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल रीड द पोएम एंड देन एक्सप्लेन इट। I will arise and go now and go to Innisfree and a small cabin built there of clay and wattles made. 9 bean rows will I have there, a hive for the honeybee, and live alone in the bee loud glade. And I shall have some peace there, for peace comes dropping slow, dropping from the wheels of the morning to where the cricket sings. There midnights all a glimmer, and noon a purple glow, and evenings full of linnets' wings. I will arise and go now, for always night and day I hear the lake water lapping with low sounds by the shore. While I stand on the roadway or on the pavement grey, I hear it in the deep heart's core. William Butler Yeats. Now I'm going to explain this poem. I will arise and go now and go to Innisfree. कवि यीट्स जो कि आयरलैंड के रहने वाले थे, वो पिछले कुछ समय से इंग्लैंड के शहर लंदन में रह रहे थे और उन्हें अपने देश आयरलैंड की याद आ रही थी और जहाँ पे उन्होंने बचपन में बहुत सारा समय बिताया था, इनिसफ्री नाम का आइलैंड, उसकी याद आ रही थी और उसकी याद में वह ये कविता लिखते हैं। आई विल अराइज एंड गो नाउ एंड गो टू इनिफ्री। कवि कहते हैं मैं उठूँगा और जाऊँगा इनिफ्री, जो कि एक आइलैंड का नेम है, क्योंकि उन्हें इनिफ्री की बहुत याद आ रही है। एंड ए स्मॉल कैबिन बिल्ड देयर ऑफ क्ले एंड वेटल्स मेड। और कवि कहते हैं वहाँ पे मैं एक छोटा सा कैबिन, छोटा सा एक कमरा बनाऊँगा, ऑफ क्ले एंड वेटल्स मेड। और यह कमरा वो क्ले, चिकनी मिट्टी, जिसे पॉटरी यानी कि मिट्टी के बर्तन वगैरह बनाए जाते हैं, और वेटल्स बोलते हैं ट्विस्टेड स्टिक्स यानी कि मुड़ी हुई लकड़ियाँ, जिनसे फेंसेस और वॉल्स वगैरह गांव में बनाई जाती है। गांव के लोग झोंपड़ी वगैरह में या फिर कच्ची जो दीवार खींचते हैं खेतों में, उसके लिए इन वेटल्स यानी कि मुड़ी हुई लकड़ियों का यूज़ किया जाता है। कभी कहते हैं कि मैं वहाँ पे एक छोटा सा कैबिन, एक छोटी सी कमरा या झोंपड़ी बनाऊंगा, चिकनी मिट्टी और ट्विस्टेड स्टिक्स, वेटल्स यानी ट्विस्टेड स्टिक्स यानी मुड़ी हुई लकड़ियों का मैं ये छोटी सी कैबिन बनाऊंगा। 9 bean rows will I have there, बीन्स यानी कि फलियाँ। तो कभी कहते हैं मैं वहाँ पे अपने खाने के लिए 9 फलियों की रोज़ यानी कतार भी लगाऊंगा। ए हाइव फॉर द हनी बी, और वहाँ पे हाइव यानी मधुमक्खी का छत्ता भी होगा और वहाँ पे मधुमक्खियों का छत्ता भी होगा और उनसे मुझे शहद भी मिलेगा। एंड लिव अलोन इन द बी लाउड ग्लेड। ग्लेड GLADE, ग्लेड का मतलब होता है क्लियरिंग या ओपन स्पेस, यानी कि जंगल या झाड़ियों के बीच में जो खुली जगह होती हैं उस जगह को बोलते हैं ग्लेड। बी लाउड का मतलब होता है जहाँ पे मधुमक्खियाँ ज़ोर ज़ोर से भिनभिनाती है, अपना गीत गाती है। एंड लिव अलोन इन द बी लाउड ग्लेड। और कवि कहते हैं कि मैं वहाँ पे एकांत में रहूँगा और मैं उस स्थान पे रहूँगा जहाँ मेरे कैबिन के पास में मधुमक्खियाँ ज़ोर ज़ोर से अपना गीत गा रही होगी। एंड आई शैल हैव सम पीस देयर, फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो।
और कवि कहते हैं उस प्रकृति की गोद में मुझे वहाँ पे शांति मिलेगी, अच्छा लगेगा। फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो। तो और कवि कहते हैं शांति हमें एकदम से नहीं मिलती है, प्रकृति की गोद में जैसे जैसे हम प्रकृति का आनंद उठाते हैं तो हमें शांति का एहसास होता है। ड्रॉपिंग फ्रॉम द व्हील्स ऑफ द मॉर्निंग टू वेयर द क्रिकेट सिंग्स। व्हील्स कहते हैं घूंघट या कपड़े का पर्दा। और कवि कहते हैं कि प्रकृति की गोद में वहाँ पे इनिस्फ्री में जो सुबह जो है वो घूंघट ओढ़े हुए है, क्योंकि सुबह मिस्ट छाई हुई है, कोहरा छाया हुआ है। तो मिस्ट की तुलना, कोहरे की तुलना कवि ने घूंघट से की है, पर्दे से की है। और कवि कहता है जैसे जैसे मिस्ट या कोहरा मिटता है, हटता है, प्रकृति का घूंघट उड़ता है, वैसे वैसे मुझे शांति का एहसास होता है। टू वेयर द क्रिकेट सिंग्स। क्रिकेट एक इंसेक्ट होता है जो कि दिखने में ग्रास हॉपर के जैसे होता है और क्रिकेट को हिंदी में झिंगूर बोलते हैं। ड्रॉपिंग फ्रॉम द व्हील्स ऑफ द मॉर्निंग टू वेयर द क्रिकेट सिंग्स। और कवि कहता है वहाँ प्रकृति की गोद में मुझे क्रिकेट, झिंगूर के गीत गाने की आवाज़ आती रहती है। देयर मिडनाइट्स ऑल ग्लिमर। ग्लिमर मीन्स शाइनिंग, यानी कि चमकना। देयर मिडनाइट्स ऑल ग्लिमर। और कवि कहते हैं इनिस्फ्री आइलैंड में खुले आकाश में मिडनाइट यानी मध्य रात्रि को तारे ग्लिमर यानी टिमटिमाते रहते हैं। एंड नून ए पर्पल ग्लो। और नून यानी दोपहर को सूर्य अपनी पर्पल ग्लो आभा बिखेरता है। एन इवनिंग फुल ऑफ लिनेट स्विंग्स। लिनेट इज ए स्मॉल ब्राउन एंड ग्रे बर्ड विथ ए स्मॉल बीक। लिनेट एक प्रकार का ब्राउन और ग्रे कलर का पक्षी होता है जिसकी बीक, चोंच छोटी होती। एन इवनिंग फुल ऑफ लिनेट स्विंग्स। और कवि कहते हैं शाम को समय वहाँ इनिस्फ्री आइलैंड पर लिनेट पक्षी आसमान को पूरी तरह से अपने पंखों से भर देता है, यानी शाम को समय में बड़ी संख्या में लिनेट पक्षी उड़ते हैं। आई विल अराइज एंड गो नाउ फॉर ऑलवेज नाइट एंड डे। आई हियर द लेक वाटर लैपिंग विथ लो साउंड्स बाय द शोर। शोर का मतलब होता है तट। कवि को इनिस्फ्री आइलैंड जहाँ पे उन्होंने बचपन में बहुत समय बिताया था वहाँ की याद आ रही है। और कवि कहते हैं आई विल अराइज एंड गो नाउ, कि मैं उठूँगा और इनिस्फ्री आइलैंड जाऊँगा। फॉर ऑलवेज नाइट एंड डे आई हियर द लेक वाटर लैपिंग विथ लो साउंड्स बाय द शोर। क्योंकि उन्हें आज भी किस प्रकार लेक, झील पे किस प्रकार शोर यानी कि तट के ऊपर लहरें टकराती थी तो किस प्रकार वो आवाज़ें करती थी, वो आवाज़ें आज भी उन्हें मन में सुनाई देती है। While I stand on the roadway or on the pavement grey। क्योंकि अब वो शहर में रह रहे हैं तो भले ही वो रोड पे चल रहे हो या फिर पेमेंट ग्रे या फिर ग्रे कलर के पेमेंट यानी कि फुटपाथ पे चल रहे हो, तो भी उन्हें बचपन में बिताए हुए उन दिनों की याद आ रही है जब तट के ऊपर झील की लहरें टकराती थी और उनमें से जो आवाज़ आती थी आज भी उन्हें उन लहरों की आवाज़ का एहसास होता है। आई हियर इट इन द डीप हार्ट स्कोर। डीप हार्ट स्कोर अब उनके हृदय की गहराई में, आज भी कवि को अपने हृदय की गहराई में बचपन के बिताए हुए उन दिनों की याद का एहसास होता है। कवि को आज भी उन झील की लहरों का तट से टकराने की आवाज़ अपने हृदय की गहराई में उसका एहसास होता है। दिस पोएम इज रिटन बाय एन आयरिश पोइट विलियम बटलर येट्स। यह कविता आयरलैंड की कवि विलियम बटलर येट्स के द्वारा लिखी गई है। If you like the explanation, please give it thumbs up and subscribe the channel. Thank you.